कोई ये टिनाइटस की समस्या हो, वो इसके लिए क्या करे, हाँ कहाँ जी। दिखाए? हाँ जी, मैं तो यही उनको गाइड करूँगा कि जो भी हमारा ये सुन रहे हैं, जी। तो वो अगर किसी को प्रॉब्लम है, किसी बहन को, किसी भाई को, तो आप एक क्लिनिक में एक बार विज़िट ज़रूर करें और मेरे को उम्मीद है कि वो भी ज़रूर ठीक हो जाएँगे, जैसे मैं ठीक हो गया, वो भी ठीक हो जाएँगे। फरवरी 2025 में आया था आपके पास, हुँ। तकरीबन 4 महीने हो गए हैं। जी, जी। तो उस टाइम से लेके अभी तक मेरे को 70-80% का बेनिफिट लग रहा है।